नाम है और आप सब लोगों की मेरी तरफ से जुम्मा मुबारक। और मैं जुम्मा पढ़ कर आया हूँ और जुम्मा अल्लाह ताला ने नेकी करने के लिए और नमाज पढ़ने के लिए नहीं बनाया। हर दिन अल्लाह ताला ने नमाज पढ़ने के लिए और दुआ करने के लिए बनाया हुआ है। और आप अपने मामा बाबा की खिदमत करें, अपने पेरेंट्स की खिदमत करें और अपने भाई बहनों की रिस्पेक्ट करें। थैंक यू, बाय बाय।